वेलकम टू माय ब्लॉग। तो अभी सुबह का टाइम मॉर्निंग का था, वैसे तो आप मॉर्निंग ज़्यादा दोस्त भी था, देखते हैं ब्लॉग तो नहीं बनाया। सो एक्चुअली फ्रेंड अभी हम आए थे अपने दोस्त के घर, यानी दोस्त बुलाए थे अपने घर, तो वही दोस्त के यहाँ आए थे। एक्चुअली कुछ खाना वगैरह दिए थे, खाना वगैरह खा लिए। अभी तो खाना वगैरह खा के अभी आप बाहर में हैं, मुँह हाथ धो के तो बाहर में है। तो अभी अब जाएंगे घर जाने के लिए विकेश थोड़ा सा उधर घूमने के लिए विकेश आ रहा है, तो घर जाएंगे। घर जाने के बाद देखते हैं क्या क्या होता है। आज तो मौसम में पूरा ठंडा ठंडा है, धूपा भी नहीं, गर्मी का टाइम है लेकिन मौसम है ना पूरा ठंडा ठंडा है। चलिए देखते हैं, जाते हैं घर, उसके बाद आपको दिखाते हैं। इसलिए बाकी बस सभी दोस्त वहाँ पे सामने में हैं, तो बाइक लेकर हम लोग यहाँ से निकलेंगे। सोचिए फिर हम चले अपने घर, यानी घर दुकान पे चले गए, तो तभी के टाइम वहाँ पे थे, तभी हम दुकान चले आए। दुकान में देखते हैं थोड़ा काम वगैरह कुछ करेंगे। खाई नहीं बस सोचली फिर अभी दुकान पे हैं, दुकान पे देखते हैं काम वगैरह कुछ करेंगे। क्योंकि फ्रिज के पास है, तो वीडियो हम शूट करते थे यहाँ सामने में, ये रहा वीडियो शूट करने का मतलब। और बाकी बात ये रहा मेरा सामान, साइकिल वाला वो रहा साइकिल, अभी उसका बनाएंगे पंचर, तो तबीयत भी थोड़ा सा खराब था। खांसी थोड़ा सा हो गई, इसलिए वीडियो हम कंटिन्यू नहीं कर पा रहे थे, तो जितना भी हो पा रहा था उतना हम कर रहे थे। देखते हैं क्या क्या होता है। ज़्यादा लंबा तो वीडियो शूट नहीं कर पाएंगे, तभी तो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में खराब है, तो वीडियो को कंटिन्यू नहीं कर पाएंगे। तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं की, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। इसलिए दूसरी ब्लॉग में मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।